सर बताइए कैसा रहा सफ़र, कैसी रही सहूलियात? I enjoyed being here a lot. Thank you so much. सो बताइएगा सफ़र कैसा रहा, आप इससे मुतमईन हैं नहीं है, क्या चीज़ में और ऐड करनी चाहिए? नहीं, बहुत अच्छा है, सारी सहूलतें हैं और बहुत खुली खुली सीट्स हैं, हर तरह से बहुत अच्छा है। हम तो बहुत खुश हुए, फर्स्ट राइड थी और लकीली हम इसमें आए हैं, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट भी सफ़र करेंगे इसी में, तो थैंक यू। टेल अस अबाउट द जर्नी, सफ़र कैसा रहा, ट्रेन कैसी है? It has been a really nice journey and service is really nice and train is really clean and everything's really clean and I have been really enjoying it so far, so it's been really nice. Thank you. जी अब करो। पानी आ जाएगा।